So what I'm asking, is there any correlation between self-confidence and value system? Wow, what a question. Follow? Which we follow, value system which we follow, yeah. And my self-confidence. Fantastic question. Can we give him a big hand for this? So first of all, let me compliment our friend here. He did a great presentation on self-confidence. And aaj ki meeting mein jo unhone subject liya tha, wo itna powerful subject hai ki wo jab knowledge aata hai aur realization hota hai, tube light hoti hai, it can change life. It can change the way you work. It can change the way you interact with people. So thank you very much for taking up a subject in a corporate environment. To take this kind of subject and to speak about it, and the way you spoke and the confidence with which you spoke was admirable. Is there any correlation between self-confidence and value system? So yes and no. Okay, so let me first make out the case for yes and then make a case for no. Okay, but yes or no bolne ke baad mein my final answer will be yes. See, किसी भी पहलू पे सोचने के वक्त प्रोज एंड कॉन दोनों साइड को देखना चाहिए, उसके बाद में फाइनल कंक्लूजन करना चाहिए. ओके, तो लेट्स फर्स्ट आर्ग्यू फॉर यस. लास्टिंग सेल्फ कॉन्फिडेंस ऑब्वियसली विल बी एनरिच्ड बाय द वैल्यू सिस्टम्स दैट यू प्रैक्टिस, नीति नियम दैट यू प्रैक्टिस. आप रोज चोरी करते हो और फिर पार्टी में जाते हो और वहां किसी ने आपको पकड़ा था पास्ट में, उसने देख लिया, क्या होगा आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस का? राइट, इट विल नॉट बी लास्टिंग. राइट, या वहां पार्टी में गए और वहां पुलिस इंस्पेक्टर आया, उसने आपको पहचान लिया, आया बेटा कितनी देर जेल में रह के आया, कैसा था खाना वाना, ठीक था क्या वहां, क्या होगा आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस का? सो द आंसर इज यस. Self-confidence is enriched by your value system. Honesty, integrity, going the extra mile. When you do all that, you acquire skills, resilience, patience, ability to deal with people. And the more you do that, the more you will become confident about your ability to finish tasks, finish projects, deliver on goals. Right? And the more you do that, the more self-confident you will become. And the management of the company always wants people to promote which kind of people? People who have confidence that they can build what the management wants them to build. A department, a project, a system, a structure. So that was for yes. Now no. It will seem like a paradox ki yes. Agar yes itna strong hai to no kaise ho sakta hai? To self confidence ek chor ko bhi ho sakta hai. Zabardast self confidence hota hai. Ek contract killer ko bhi ho sakta hai self confidence. Fantastic. Kisi ke baap se nahi darta. Wo to murder karta hai roz. Kisse darega? भगवान से नहीं डरता वो आदमी, किससे डरेगा? तो क्या उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है? मर्डर करते वक्त जो प्लान करता है वो, नॉट टू लीव एनी क्लू दिस दैट, फुल सेल्फ कॉन्फिडेंस से वो करता है. टेररिस्ट होता है वो, जाता है यहां पे बॉम्ब पहन के, अपने आप को राजीव गांधी के सामने ब्लो कर देता है, क्या उसमें कॉन्फिडेंस नहीं है? अपनी जान से खेल रहा है यार, तो नीति नियम नहीं है लेकिन फिर भी सेल्फ कॉन्फिडेंस है. सो ऐसे अगर देखा जाए तो सेल्फ कॉन्फिडेंस का और नीति नियम का डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है. वो यहां भी काम में आता है, यहां भी काम में आता है. आप बिना नीति नियम का काम करते हो उसमें भी कॉन्फिडेंस चाहिए भैया. एक फिल्म में डायलॉग मारा था, प्राण ने एक कैरेक्टर प्ले किया था, उसमें एक डायलॉग था,
बट दैट डायलॉग सी इज कि चोरी में भी नीति नियम चाहिए, वैल्यू सिस्टम चाहिए, बट सेल्फ कॉन्फिडेंस के बारे में नहीं है वो डायलॉग, बट इट एक्सप्रेसेस द कॉन्फिडेंस ही हैड. किसी ने उसको, अमिताभ ने पूछा या किसने पूछा कि चोरों के कोई उसूल होते हैं क्या, तो उसने कहा बखरदार चोरों के ही उसूल होते हैं. बेईमानी का धंधा बड़ी ईमानदारी से करना पड़ता है. आपने किसी से सुपारी लिया तो फिर ईमानदारी से वो काम करना पड़ता है. आपने स्मगलिंग का वो पता है वो फिल्म में वो नोट फाड़ के एक टुकड़ा उसको दे देते, एक टुकड़ा खुद रखते थे, बराबर है. तो सौदा किया तो डिलीवर करना पड़ता है, तो गोली आएगी. ठीक है, तो दिस वॉज द आर्ग्यूमेंट फॉर नो. कॉलेज में हम लोग डिबेट्स करते थे ना, तो ये मजा आता था. सो समटाइम्स यू वुड बी टेकिंग दिस साइड एंड समटाइम्स यू विल बी टेकिंग दिस साइड, एंड यू शुड हैव द एबिलिटी टू स्पीक ऑन बोथ साइड्स, बिकॉज दैट मीन्स आपका जो थिंकिंग है वो बैलेंस्ड है. आप ये साइड का भी सोच सकते हो, ये साइड का भी सोच सकते हो. दोनों चीज सोचने के बाद में आप अपना आंसर या डिसीजन तैयार करते हो. तो ये जब दोनों मैंने बोल लिया, तो नाउ लेट मी गिव यू द आंसर. आई विल से यस, सेल्फ कॉन्फिडेंस का डायरेक्ट ताल्लुक आपके नीति नियम, मूल्य और वैल्यू सिस्टम पे है. बिकॉज उसके बिना का जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है चोरों वाला, वो कभी ना कभी वो खत्म होने वाला है, कभी ना कभी वो डर में आने वाला है, कभी ना कभी छुप के भागने की नौबत आने वाली है. क्योंकि बुरे काम का बुरा नतीजा क्यों भाई चाचा हाँ भतीजा, ऐसे सब पुराने गाने. तो उसका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है चोर का, वो दिखावे का है. अंदर से तो खोखला है, वो जानता है कि मैं गलत कर रहा हूं. It will not last. So, अगर आपको परमानेंट लास्टिंग सेल्फ कॉन्फिडेंस चाहिए, तो एक बड़ी इमारत, ऊंची इमारत तभी बन सकती है जब उसका फाउंडेशन स्ट्रांग हो. और मूल्य जो होते हैं, वैल्यूज जो होते हैं, नीति नियम जो होते हैं, इंसान को अपना गुडविल बनाने के लिए, अपना इमेज बनाने के लिए, और दूसरे इंसान उसके ऊपर भरोसा रख सके, इसलिए मूल्य, नीति नियम और वैल्यू सिस्टम तो उसका स्ट्रॉन्ग होना ही चाहिए, नहीं तो कौन आपका भरोसा करेगा. और अगर कोई आपका भरोसा नहीं करता है तो आपको प्रमोट कैसे करेगा, आपको बड़े प्रोजेक्ट्स कैसे देगा, आपको बड़ी अपॉर्चुनिटीज कैसे मिलेगी. और अगर आपको बड़ी अपॉर्चुनिटीज नहीं मिली, बड़े प्रोजेक्ट्स नहीं मिले, बड़े काम नहीं मिले, तो आपकी लाइफ में बड़े ड्रीम्स कैसे पूरे होंगे आपके. हाउ मेनी ऑफ यू हैव बिग ड्रीम्स, शो मी योर हैंड. Everyone has big dreams. Okay, show me the size of your dream by using your hand. भाई इतना है, इतना है, इतना है, इतना है, इतना है, बता. I have yet to come across anyone who says मेरा dream इतना है. I have yet to come across. मैंने ये बड़ी-बड़ी seminars में पूछा है. मुझे आज तक एक इंसान नहीं मिला जो बोले कि मेरा dream तो इतना है. वो तो खाली फिल्मों में होता है, वो गाती है. दिल है छोटा सा, छोटी सी आसा, मस्ती भरे दिल चांद तारों को, पहले होती है छोटा सा छोटी सी आसा, बाद में होती है चांद तारों को छूने की आशा. पहले होती है छोटी सी आशा और बाद में चांद तारों को छूने की आशा. तो अगर आपको बड़ा ड्रीम पूरा करना है तो सेल्फ कॉन्फिडेंस चाहिए. और आप में अगर नहीं है तो आपके ऊपर कौन बैठ लेगा. लेकिन बड़ा ड्रीम पूरा करना है तो सेल्फ कॉन्फिडेंस भी चाहिए और दूसरों का ट्रस्ट भी चाहिए. पीपल शुड बी एबल टू ट्रस्ट यू, तो ही वो आपको सपोर्ट करेंगे आपके बड़े कामों में. लेकिन ट्रस्ट कब कर पाएंगे, जब आप ट्रस्ट के लायक हो. ट्रस्ट के लायक हो मतलब क्या, मूल्यों पे चलते हो, नीति नियम पे चलते हो.
honesty, integrity, ऐसे principles पे चलते हैं। कोई देख रहा है तब क्या करना और बॉस नहीं देख रहा है तब क्या करना, अगर ये दो चीजें आपकी अलग हैं, तो integrity कहाँ है? जब नहीं देख रहा है तब भी आप वो कर रहे हो जो करना चाहिए, that's integrity, doing the right thing even when no one is watching. तो absolutely lasting self confidence चाहिए, तो ये बिल्कुल तय है कि उसका foundation मूल्यों के आधार पर ही build किया जा सकता है. I will test you many times, आपको हिला देगी, आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को हिला देगी, लेकिन अगर मूल्यों का फाउंडेशन अगर स्ट्रॉन्ग है तो यू विल बाउंस बैक. एंड ऑल अलोंग विद दिस देयर इज वन मोर थिंग दैट इज रिक्वायर्ड टू मीट द बिग ड्रीम्स. एवरीवन सेड दैट माय ड्रीम इज बिग. वन मोर थिंग दैट इज रिक्वायर्ड इज विजन. जो सबको दिखता है वो आपको दिखता है तो वो विजन नहीं है, वो तो सबको दिखता है. विजन वो है जो औरों को नहीं दिखता लेकिन आपको दिखता है, इसलिए कहा जाता है कि ये विजनरी है. तो अगर बड़े ड्रीम्स पूरे कर रहे हैं तो आपको आपका विजन डेवलप करना होगा, आपके बारे में, आपके काम के बारे में, आपके नाम के बारे में. आप ये नहीं सोच सकते, ओ मैं तो सिर्फ एक अकाउंटेंट हूं तो मैं क्या विजन कर सकता हूं. अरे सिर्फ एक अकाउंटेंट हूं क्या बात कर रहा हूं, 1000 बाल काटने वाला एक दुकान भी डाल सकता है और आगे जाके फ्रेंचाइजिंग के जरिए 500 दुकानें भी डाल सकता है. जावेद हबीब काम क्या, बाल काटने का, लेकिन उसमें विजन थी तो बड़ा काम कर पाया. तो काम कोई छोटा या बड़ा नहीं होता. मैं तो सिर्फ एक अकाउंटेंट, मैं तो सिर्फ एक डेटा एंट्री ऑपरेटर हूं. अरे आज सिर्फ एक डेटा एंट्री ऑपरेटर हूं, अपने आप को काबिल बनाओ, स्किल्स डेवलप करो और आगे बढ़ सकते हो. 3 इडियट्स का जो लास्ट मैसेज था, अल्टीमेट मैसेज क्या था, कामयाबी के पीछे मत भागो, काबिलियत के पीछे भागो. जिस दिन आप काबिल बन जाओगे, कामयाबी जक मारकर आपके कदमों पे आएगी. यही मैसेज था ना, काबिलियत पे ध्यान दो. मतलब क्या, स्किल्स. बट स्किल्स इंक्लूड्स बोथ फंक्शनल स्किल्स, बट मोर इंपॉर्टेंट आर एटीट्यूडिनल स्किल्स एंड विच आर बेस्ड ऑन वैल्यूज. मेंटल स्किल्स, डिसिप्लिन, हार्डवर्क, पेशेंस, continuous learning, innovation, these are all mental skills. Functional skill ही सिर्फ develop करके बैठ जाओगे और mental skills पे ध्यान नहीं दिया तो ज्यादा आगे नहीं बढ़ पाओगे. सपोज मैं एक कार के लिए ड्राइवर हायर कर रहा हूं, ही विल बी अ ग्रेट ड्राइवर, लेकिन सुबह को लेट आता है. मुझे 5 बजे की फ्लाइट पकड़नी है, वो आता है 5:30 बजे, चलेगा मुझे? दारू पी के आता है, हाँ साहब आ गया, चल चलेगा ऐसा? तो फंक्शनल स्किल, ही मे बी अ ग्रेट ड्राइवर बट यूजलेस है. तो एटीट्यूडनल स्किल्स आर मोर इंपॉर्टेंट फॉर सक्सेस. All throughout all the challenges in life, work life as well as personal life, positive mental attitude तो बनाए ही रखना है. लाइफ ने जब जब भी बड़ा चैलेंज भेजा, ऊपर वाले को लगा थैंक यू गॉड, आप मुझे टेस्ट कर रहे हो, मुझे मजबूत बना रहे हो, मेरे सर पे हाथ रखना, मैं इस दौर से भी गुजर जाऊंगा. That's the attitude. Someone said, it's so beautifully said, okay, when the life has beaten the hell out of you and you feel like now there's nothing left and kuch aapko koi sahara nahi, kuch nahi, ekdam bekar lag rahi hai zindagi, raat ko andhere mein aap soye pade hain aise ghir ke,
तो क्या करना चाहिए? तो ये कोटेबल कोट था किसी का कि आसमान के तारे गिनने चाहिए, देखने चाहिए, एंजॉय करना चाहिए, क्योंकि कल फिर सुबह आने वाली है। Every day, is a new beginning. And in a way, every day is the first day of the rest of your life. आज तक कैसी भी गुजरी, उससे कोई ताल्लुक नहीं है। आज से आप क्या करोगे, उससे सब ताल्लुक है। बाकी की जिंदगी कैसी रहेगी आपकी उसका। तो गुजराती में कहते हैं ना, जागिया त्याती सवार। आप जब से जाग गए तब से आपकी सुबह हुई। So have I answered your question? Self-confidence का value system के साथ fundamental ताल्लुक है, foundational ताल्लुक है। Thank you guys.